أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. ربي زدني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So 73 we completed, and what is the number of verses in this group? Does anyone remember? Sir, I think 52 to say 77, sir. Say? 62 से 77. अच्छा, और ये क्या ग्रुप का वो क्या नाम है? ये जो है दावत दी जा रही है. यस, कुरैशा जितने आपको स्क्रीन तो बिल्कुल क्लियर नजर आ रहा है जी सर, लेकिन अभी ये इस पे वन नोट पे मेरा पेन काम नहीं कर रहा है. सर मैं क्लास स्टूडेंट्स पहले एक क्वेश्चन कर सकती हूँ ग्रामर के बारे में सर प्लीज, अगर इजाजत. पूछे पूछे सर, आपने जब इसमें मौसूल और सिला हमें पूरा बताया था, एक दिन क्लास की थी तो आपने हमें बताया था कि जो इसमें मौसूल होता है वो बनता है मुब्तदा या मफूल या मजरूर, और जो उसका जो सिला होता है वो फिर हम उसको सिर्फ ऐसे लेते हैं कि फेल. तो क्या हमेशा ऐसी होता है या फिर हमें देखना पड़ता है आयत में कि आया वो हमें मिला के उसको बनाना है मफूल या फाइल या मुब्तदा, या हमेशा जैसे हम मुरक्कब इजाफी को तोड़ नहीं सकते ऐसे हम इसको भी तोड़ नहीं सकते, इसको हैव टू साथ ही पूरा मुरक्कब ही लेके चलेंगे कि पूरा मुरक्कब ही मफूल बनेगा या फाइल बनेगा, या इसमें हम अलग कर सकते हैं उसके हिसाब से, अगर आयत के हिसाब से कभी. वो ये कंफ्यूज बहुत होते हैं. yes. मैं उसके सिला मौसूल है उसके कई इस्तेमाल बताया था, कहीं दोनों मिला के मुब्तदा होगा, खाली वो जो इसमें मौसूल है वो नहीं होगा. कभी जो है वो ऐसे भी आता है, मुख्तलिफ तरीकों से मुरक्कबात यूज होते हैं. वी कैन नॉट स्टिक अप टू वन पॉइंट ओनली. जैसे कई चीज़ें हैं, वो एक पेपर है उठा के उसको देख लीजिए, वो मसूब मफूल आता है, मुब्तदा आता है या फिर फाइल आता है, तो उसके उसके इस्तेमाल से ग्रामर में हम उसे यूज करेंगे. ऐसा कोई आयत अगर सामने हो तो हम उसको डिस्कस कर सकते हैं, इन जनरल उसको डिस्कस करना मुश्किल है. कोई आयत आपके सामने है जिसके बारे में आप पूछना चाहते हैं तो वहाँ पर क्या प्लेस है उस मरकब की, वो कोई कैसी आयत निकाल लीजिए उसको सामने लाइए, तो फिर उसके बाद हम एक या दो आयतें हैं जिसमें आपको कंफ्यूजन है वो निकाल लीजिए, निकाल के उसको सामने लाइए, तो उसमें हम दोनों में आपके कंफ्यूजन के लिहाज से डिस्कस. इंशाल्लाह सर, इसी में आने वाली है अभी आगे.
مبتدا کے بارے میں تو ہم اس میں کلیئر کر لیں گے، پھر انشاءاللہ مفعول کبھی آئے گا انشاءاللہ. وہی جب بھی سامنے کوئی مثال نہ ہو تو اس کو ہم صرف تھیوریٹیکلی ایک آدھ بار ایکسپلین کرنا تو ممکن ہے، لیکن ہر بار تھیوریٹیکلی اس کو پوری چیزیں بتانا مشکل ہے. اب آپ اسی میں آ رہی ہے کوئی آیا تو ان شاء اللہ وہاں پر پھر آپ سمجھ جائیں گے. اینی ادر کوشچن؟ اوکے. ساجدہ دانش کہاں غائب ہیں فرائیڈے سے؟ آر یو اوکے؟ السلام علیکم سر. سر میں فون کیا تھا میں نے سر، کل تھی میں جی سر کل تھی کلاس میں. کل تھے؟ اچھا فرائیڈے سر. فرائیڈے کچھ ایسی جگہ پہ تھی جہاں پہ کنیکٹیویٹی کا ایشو تھا. اوکے اوکے، بس صحت ٹھیک ہے نا؟ مجھے الحمدللہ جی فکر سے صحت کی ہوتی ہے لوگوں کی. الحمدللہ بالکل شکر ہے جی سر. پر جی جی بہرحال یہ پین کام کرنے تیار نہیں ہے، اسے کیا بیماری ہو جاتی ہے مجھے نہیں معلوم. کبھی ہو جاتا ہے تو کوشش کر رہا ہوں پین بھی کام کرے، نہیں کر رہا ہے. چلیے کوئک ریویژن اس کا کر لیجیے، جب تک یہ پین کام نہیں کرے گا میں کچھ لکھ نہیں سکوں گا. سو بیئر اٹ وتھ می. ویسے بغیر لکھے کے بھی آپ بہت سی چیزیں سمجھ جاتے ہیں. یہ کون اس کو، یہ ختم ہو گئی تھی نا 73 سر، میں کروں یا کوئی اور کرے گا؟ نہیں اب کوئی اور کرے گا، اپنا ہی ایڈ کریں گے انشاءاللہ. آپ نہیں تھے اس میں سر؟ تھی، میں موجود تھی اس والے میں. کون ہے؟ سبھی اچھے لوگ ہیں، سبھی اچھے ہیں. یہ ممتاز کر سکتے اس کا ریویژن جلدی سے 2 منٹ میں. ممتاز السلام علیکم. میں وہ نہیں ہو رہا تھا میٹ سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحیم. وَإِنَّكَ لَتَدْعُهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. وَإِنَّكَ لَتَدْعُهُمْ پہ لیں گے ہم إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ تک لے لیں گے. تو یہ ہے إِنَّا کا جملہ ہے، وَا حرف رب ہے، إِنَّا کا جملہ ہے، اس کا کا اس کا اسم ہے. گڈ. اور بے شک تم آپ پہلے گرامر کر دو بعد میں ترجمہ کر. لَتَدْ اُوْهُمْ، لا اس میں لام تاکید ہے، تَدْ اُوْهُمْ سیکنڈ پرسن، یہ پھر اس کو فعل فاعل مفعول ہے اگر اس کو ہم وہ کریں گے تو. ٹھیک ہے ہاں، فعل فاعل مفعول ہے اس میں. دا اس کا روٹ ورب ہے. ہم مفعول ہے اور تا اس کا فاعل ہے. الا صراط مستقیم، پھر یہ اس میں آئے گا الا جار مجرور، صراط مستق جار مجرور متعلق تدعو. گڈ کمر. مستقیم صراط مست، یہ اس کی صفت ہے. جو ترجمہ پورا یہاں جیسا ہے ویسے کر دو ایک بار. اچھی بات ہے. اور بے شک آپ کا سے مخاطب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. لتدعوہم، آپ لتدعوہم، آپ بلاتے ہیں انہیں، آپ بلائیں گے انہیں یا بلاتے ہیں ان کو. الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف. بہت اچھے، ویری گڈ. لیکن ایک چیز کا اور ایک خیال رکھیے سارے لوگ، مضارعے میں حال اور مستقبل دونوں ہوتے ہیں، تو ہر جگہ حال میں اور مستقبل میں ترجمہ کرنا وہ مناسب نہیں ہوتا، بلکہ کہاں پر حال میں ہوگا، کہاں مستقبل میں مضارعہ ہو رہا ہے اس کا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بلائیں گے کبھی بھی نہیں ہو سکتا، آپ بلاتے ہیں. یہ حال ہی، بس یہی حال ہی میں ترجمہ. اکثر لوگ ایسی غلطی کرتے ہیں کہ ترجمہ کے وقت گرامر میں پڑھا تھا کہ
मुजारे में हाल और मुस्तकबिल दोनों माने निकलते हैं, निकलते जरूर हैं, लेकिन इस आयत में हाल के मायने हैं या मुस्तकबिल के मायने हैं, उसको पहले मेक श्योर कर लेना और उसके बाद फिर वही मायने करना है। बुलाएंगे, देयर इज नो सेंस इन इट, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का अच्छा हो गया ना, समझ लिया भी। बस वही भी समझा रहा हूँ सबको कि हर जगह अक्सर लोग उनको मैंने देखा ऐसा करते हुए बुलाते हैं या बुलाएंगे, वो तो मुजारे की खसूसियत है, लेकिन जब आयत में वो लफ्ज मुजारे आ रहा है तो मुस्तकबिल के लिए आ रहा है या हाल के लिए आ रहा है, उसी लिहाज से उसका तर्जुमा करेंगे और समझेंगे। बस इतनी बात का और ज़हन में रखिए। ओके, चलिए, माशाल्लाह, वेरी गुड। सो नाउ लेट्स मूव। यहाँ से थोड़ी सी दो या तीन आयतें हैं जो थोड़ी सी समझने में आपको शायद टाइम लगे या आप समझ जाए, पता नहीं क्या होगा। चलिए, सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर स्क्रीन पे पूरा नहीं है, लेकिन कुरान से शुरू कर दूं मैं? आयत पूरी नहीं आ रही है, नहीं पूरी खाली है। जी सर, सिर्फ इतना है, पूरा है या हट रहा है? नहीं जी सर, जी सर, नहीं इतना सही हो रहा है, जुमला पूरी आयत है, लेकिन वो अलिफ छुप जा रहा है या स्क्रीन इधर मूव नहीं हो रहा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ? बेहतर हो गया, पहले सिर्फ मेरे पास लाई, अब ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ। सही है, ऑलमोस्ट एक ही पूरे का पूरा जो है बनेगा सेंटेंस। वाओ जो है यहाँ पर कनेक्शन है, إِنَّ الَّذِينَ से इन्ना का जुमला शुरू हो रहा है और الَّذِينَ जो है उसका इसम है। لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ अनिस्सिराति लनाकिबून, ये पूरी की पूरी इसकी खबर बनेगी। और अगर हम खबर को खोलेंगे ला युमिनूना से, तो ला जो है वो हरफे नफी जो है वो होगा, युमिनूना से फेलिया जुमला शुरू हो जाएगा, और युमिनूना में थर्ड पर्सन प्लूरल जो है इसका फाइल है और अमाना इसका फेल है, और ये फेल और फाइल है। नहीं वो ईमान लाते, बिल आखिराती जार मजरूर मुतालिके युमिनूना अनिस्सिराती, और अन जो है ये भी जो है हरफे जार है और असिराती उसकी वजह से मजरूर हुआ। ला ना की बून में ला जो है लामे ताकीद है, और ना की बून में ना का बा इसका फेल है, और इसका मतलब होता है जी सर। हाँ, वेरी गुड बोला, कुछ नहीं, जी सर, कम ऑन, जी सर। नाकून नकबा इसका रूट वर्ड है, और इसका जो मतलब है नकबा का वो होता है किसी चीज से फिर जाना या रास्ते से हट जाना, और ये फेल और ना की बून फेल और फाइल है, यानी के इन्नल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिर, यानी यहां के परेशान हो गया, फेल फाइल कहां से लना की। हाँ जी सर, ये इसमें फाइल है, नाकिब है। हाँ, या फेल फाइल का कोई सवाल नहीं, नाकिबून इसमें फाइल है, ये रास्ते से भटके हुए लोग हैं, जी है ना। अब यहाँ पर देखिए, वो शाजिया का जो सवाल था, मैं सोचता हूँ उसका भी जवाब मिलेगा। अल्लज़ीना, अगर आप एज ए मुरक्कब इसको सिर्फ बयान कर रहे हैं तो अल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरती, ये इसमें मौसूल और सिला होगा, लेकिन आप
ग्रामेटिकल एनालिसिस जब लेंगे तो सजदा ने बिल्कुल सही कहा कि अल्लज़ीना इसका मुब्तदा हुआ और उस मुब्तदा की पूरी खबर है ला युमिनूना बिल आखिरती अनिस्सराती लनाकिरून, ये पूरी खबर है। अब यहाँ पर इसको हम वो मुरक्कब का नाम नहीं देंगे बल्कि यहाँ पर इसको जुमले के लिहाज से उसको हम कहेंगे कि मुब्तदा और खबर अल्लज़ीना के बारे में पूरी खबर दी जा रही है। तो अब ये कोई एक फिक्स्ड रूल नहीं होता कि जहाँ पर भी हो, अगर हम इसको ऐसे ले लेंगे अल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरती तो फिर उसके बाद जुमला एनालिसिस नहीं हो सकता, उसको एनालिस करना मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए कि मुब्तदा में युमिनूना एक फेलियर जुमला भी आ गया। तो इस सूरत में हमको सिर्फ अल्लज़ीना को ही मुब्तदा लेना पड़ेगा और उसके बाद जो खबर है वो जुमला फेलियर है। ये पूरी आयत जुमला इस्मिया है, उसका मुब्तदा अल्लज़ीना है, अल्लज़ीना जो है उसकी खबर है ला युमिनूना बिल आखिरती सिराती लनाकिरून, और फिर इसको हम खबर लेंगे। अब यहाँ पर मुरक्कब बयान करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि ये इसमें मौसूल और उसका सिला है या नहीं कहेंगे, बल्कि पूरा जुमला ही चेंज हो रहा है। जुमला यहाँ से जुमला फेलिया बन रहा है और फिर उसके अंदर एक फेल फाइल है और फिर उसके बारे में मज़ीद तफसील जार मजरूर मुतालिक है, फिर अनिसराती जार मजरूर मुतालिक है, ना कि इसमें फाइल है वो भटकने वाले ही हैं सर, उनका उनका काम ही भटकना है। यहाँ तक ये हो गया। अब उसके बाद देखो मेरा का हाथ है, फिर मेरा भी हाथ होता है सर, वो आपको दिखता नहीं, मैं नीचे चली जाती हूँ सर। हाँ है, दिखा, मैं वो मैं क्या करूँगा, तुम नाम बदल लेके अपना आशिया रख लो सर। मैं गुड़िया के नाम से अब आ जाऊंगी तो फिर मैं ऊपर हो जाऊंगी इंशाल्लाह। ओके चलो, क्या है बोलो आप। सर मैं ये कह रही थी कि अल्लज़ीना के साथ अगर इसका मतलब तो आयत का ये हो रहा है ना कि वो लोग जो ईमान नहीं लाते आखरत पर वो दूर हैं सिरात से, तो सर ये पूरी जो अल्लज़ीना ला युम दूर हैं, दूर हैं नहीं, दूर होने वाले, दूर हैं जी सर, हाँ भटकने वाले, तो सर तो अल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरती तो एक ही बात हुई ना कि वो लोग जो नहीं ईमान लाते आखिरत पर, फिर उनके बारे में खबर दी जा रही है कि अनिस सिराती लनाकिबून कि वो सिरात से दूर हैं, दूर होने वाले हैं या हुए हुए हैं, तो सर इट्स नॉट ए सीरियस जॉब। इसको आप वैसा लेंगे तो उसमें वो ब्यूटी नहीं रहेगी एनालिसिस की, जबकि मौसूल खुद एक सेपरेट जुमला है ना, उसके लिए हम जो है उसको सेपरेट जुमला ही लेंगे। पूरी आयत जुमला इस्मिया है, उसकी खबर वो जुमला फेलिया से शुरू हो रही है। इट इज़ बेटर, अगर आपको यह सही लगता है कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल आखिरती सिला मौसूल अब कर लेंगे फिर उसके बाद उसको उसकी खबर कर लेंगे, तो वो ग्रामेरियन के नज़दीक भी कोई फिक्स्ड रूल नहीं है, समझने के लिए वैसा कर सकते हैं। लेकिन बेस्ट यह है कि यहाँ पर सिर्फ अल्लज़ीना को हम मुब्तदा लें, इसलिए कि हमारे पास जो दूसरा जुमला आ रहा है वो पूरा एक फेलिया जुमला है, तो उसको हम उसके उसको बिल्कुल अलग कर लेंगे, तो इट इज मच ईजियर टू अंडरस्टैंड द वर्स। उसमें बिल्कुल कोई स्टिकअप होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर मुरक्कब के लिहाज से एनालिसिस मुनासिब नहीं है। बाज़ ग्रामेरियन ऐसा भी करे होंगे, आयतों की तफसीर में इतना दुनिया का फ़र्क हो जाता है, लोगों के ख्याल चेंज होते रहते हैं, मुख्तलिफ राय लोगों की होती है मुफस्सिरीन की, तो ग्रामर तो एक सब्सिडरी चीज़ है, इसमें भी बेशुमार अख्तलाफात हैं। अगर किसी को ये अच्छा लगता है उससे बात उतनी क्लियर नहीं होगी जितना अल्लज़ीना को मुब्तदा ले लिए फिर उसकी पूरी खबर कि वो लोग कौन हैं, वो जुमले फेलिया में उसको खबर को डिवाइड किया गया कि वो जो है
जो ये नहीं लाते, फिर वो उनके बारे में खबर है। दोनों तरीके से आपको जो आसान दिखा उसके लिहाज से कर लीजिए, लेकिन इट्स नॉट वेरी फिक्स्ड दैट यू हैव टू डू इन द सेम वे जिसमें ग्रामर के बाज लोग हैं जैसा करते हैं वैसा मैं भी आपको समझा दे रहा हूँ। लेकिन इफ़ यू वांट सिला मौसूल तो फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, अनिसरातिलनाकिबुन वो जो है इसमें उसकी खबर हो सकती है, लेकिन इट्स नॉट ए फिक्स्ड रूल, फिक्स्ड रूल नहीं है। आप सिला मौसूल को लेके भी कर सकते हैं, उससे बात में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मीनिंग में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बल्कि उसको इस तरह से लेने में। अगर अल्लज़ीना को मुब्तदा लेते हैं तो फिर एक खबर तो उनकी ये है कि वो ला युमिनूना बिल आखिरती हैं, और फिर दूसरी खबर ये है कि अनिस सिराती लनाकिबून है। इसका रीजन ला युमिनूना बिल आखिरती की खबर से ज्यादा इसका रीजन है बिकॉज वो जो है अपने रास्ते से भटके हुए हैं, उनको तौफीक ही नहीं है। उसको दूसरी खबर कहने की बजाय उसकी वजह है कि आखिर वो क्यों ईमान नहीं लाते, बल्कि ये बात पूरी नहीं हुई, ये बात पूरी नहीं हुई, सिर्फ तमहीद है। उसके बारे में मुसलसिल दो तीन आयतें कंटिन्यू होगी तब जाके पूरी आयत होगी। तो यहाँ पर ये एक मजमून की इब्तिदा यानी एक मजमून के तमहीद बन रहे हैं अल्लाह सुबहानहु तआला। वो तमहीद ये है कि वो लोग जो उस वक्त ईमान नहीं लाए थे और फिर आज भी ईमान नहीं लाते या क़यामत तक ईमान नहीं लाएंगे, तो उनकी एक रीज़न बता रहे हैं कि वो उनके अकायद ऐसे मजबूत हैं कि वो अपने ही रास्ते में भटके हुए हैं, उसी को सही समझ के चल रहे हैं। हालांकि मक्की सूरत है, कोई रेफरेंस नसारा का और यहूद का नहीं है, लेकिन हम समझने के लिए कि वो भी एक खास बिलीफ लेके चलते हैं तो वो उसी रास्ते से हटना नहीं चाहते। नसारा तौहीद पे नहीं आना चाहते और यहूद अपनी जो खसलतें हैं उससे बाज आना नहीं चाहते। लेकिन ये चूंकि मक्की सूरत है, खिताब जो है वो मुशरिकीन से है कि वो उसमें ऐसे फंसे हुए हैं, वो जिस रास्ते पे भटके हुए हैं या चल रहे हैं उससे ईमान की तरफ नहीं आते। अब उसके बाद ये रीजनिंग मजीद चलेगी। ये आने वाली एक दो आयतें थोड़ी मुश्किल हैं और ये आयत भी उसको कनेक्ट करना, इंडिपेंडेंट आयत नहीं है बल्कि आगे जो मजमून आ रहा है उसकी तमहीद है। पहले आपका ये डाउट तो क्लियर हो गया कि अल्लज़ीना को आप चाहें तो वैसा भी कर सकते हैं, चाहें तो इसको बिल्कुल अलग भी कर ले सकते हैं। एम आई क्लियर? जी सर, जज़ाकअल्लाह। हुमैरा का हाथ गिर गया। यही बिल्कुल सवाल था और अब जवाब मिल चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसा कोई फिक्स्ड रूल नहीं होता। ग्रामर का मतलब ये है कि आयत हमारी समझ में ठीक से आ जाए, है ना। ये रीजनिंग करके आप इसके दो टुकड़े यूं भी कर सकते हैं और फिर मुब्तदा खबर का भी आप कर सकते हैं, और उसके लिए ग्रामरियन में भी इख्तलाफ आते हैं। That's not the main thing. Main thing ये है कि we have to understand the ayat. अब इसके बारे में ये ज़रूर ज़हन में रखिए कि ये आयत अपनी जगह independent आयत नहीं है बल्कि एक तमहीद है। आगे इससे जो मज़मून जुड़ रहा है वो भटकावा होना क्या है और वो किस तरह क्यों ईमान नहीं ला रहे हैं। There is a continuation of the topic. ये topic है कि ये इन्ना आया तहकीक के साथ या बिल्कुल यकीन के बात है कि जो लोग ईमान, बात पूरी नहीं हो रही है। अब देखिए बात पूरी नहीं हो रही है, यानी जो लोग ईमान नहीं लाते हैं आखिरत पे वो भटके हुए हैं या रास्ते से भटके हुए हैं।
अब उसके बाद मजीद कुछ और बातें इसके बारे में कही जानी है, और वो जाके एक दो तीन आयत के बाद वो बात कंप्लीट होगी। अप टू दिस पॉइंट इज इट क्लियर? जी सर। सर जो मौलाना मौदूदी साहब हैं उन्होंने उनको इस तरह से भी लिंक किया है कि उनके रास्ते से भटकने की मेन वजह भी यही है कि वो आखिरत पे यकीन नहीं लाते, तो चूंकि उनको जो है अपना एक एक मतलब क्वेश्चंस का कोई खौफ नहीं है, तो इसलिए मतलब वो इस चीज की परवाह नहीं करते कि व्हाट इज राइट और व्हाट इज रॉन्ग। उनको यही है कि बस ये जिंदगी यहाँ तक की है और खाना पीना और अपनी जो भी ख्वाहिशात हैं उसको पूरा करना है और बस दैट्स ऑल। बहरन मौदूदी साहब हैं, बहुत से लोग हैं जो मुख्तलिफ अंदाज में आयतों की तफसीर करते हैं, सब अपनी जगह सही हो सकते हैं, वो बहुत बड़े उलमा हैं, लेकिन कुरान में वो चीज़ जो हमारे दिल को टच करती है हम उसको, मौदूदी साहब ने कोई गलत बात नहीं की, बहुत सही कहा कि आखिर पे ईमान नहीं रखने की वजह से वो जो भी जिस किस्म की जिंदगी गुजारना चाहते हैं वैसी ही जिंदगी गुजार रहे हैं। देयर इज नॉट मच डिफरेंस इन इट, कोई डिफरेंस नहीं है। ठीक है जी सर। जी सर, जज़ाक। चलिए उसके बाद की आयत है, वो शायद आपके लिए थोड़ी सी मुश्किल हो, देखेंगे कौन करता है इसको। मैं कर सकती हूँ? करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कौन से करो, अगर कर सकते हो तो भागो नहीं। वलो राहिम ना हूं, यहां तक पहले ले लेंगे तो हम इसको शुरू करेंगे। तो ये एक इंशाइया शर्तिया जुमला है, अगर रहम करते हम उन पर, अल्लाह सुब्हान व तआला फरमा रहे, तो लो हर्फे शर्त है और रहिम ना हम जो है फेल शर्त है जिसमें फेल फाइल और मफूल है। रहिमा इसका रूट वर्ड है, ना इसके फाइल हैं जो कि रेफर हो रहे हैं अल्लाह सुबहाना और ताला की तरफ, और हम जो है वो मफूल बिही है जो रेफर हो रहा है, जो पीछे नाकिबून के बारे में बात हुई थी, उनके बारे में बात हो रही है, या जो कुरैश थे जिन पे वो आया था, जो वो खहत आ गया था, या कुरैश के बारे में बात हो रही है। फिर है वकशफना मा बिहिम मिन दुर्रिन, यहाँ से ये वाव जो है ये हर्फ अत्फ है, राहिम ना पे कशफना मातूफ हो रहा है, और दूर करते हम जो बेहिम जिस माँ जो बेहिम उसको मिन दुर्रिन तकलीफ में से, लाइक इसका मतलब है कि जो हम दूर कर देते जो जो कुछ उनको तकलीफ में डाले हुए था, उनकी तकलीफ को दूर कर देते अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहे। तो वह कशफना में जो है ये यहाँ से फिर एक फेलिया जुमला है, कशफना में फेल और फाइल है, कशफा इसका रूट वर्ड है, ना इसके फाइल अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ रेफर हो रहे हैं, माँ जो है जो कुछ होके इसका मफूल बेही बन रहा है कि जो चीज उनको दूर कर देती, जो कि माँ रेफर हो रहा है दुर्रिन की तरफ, तकलीफ की तरफ। बिहिम जार मजरूर मुतालिक है कशफना, फिर मिन दुर्रिन फिर जार मजरूर मुतालिक है कशफना। अल्लाह सुब्हान व तआला फरमा रहे हैं कि अगर हम उन पर रहम करते और दूर कर देते जिस चीज ने उनको तकलीफ में डाला हुआ है, या उनकी जो तकलीफ है उसको अगर दूर कर देते, ये एक शर्त है, उसका जवाब शर्त आगे आ रहा है, ललज्जु फी तुग्यान। नहीं अभी नहीं, अभी नहीं। ओह सॉरी, अभी नहीं। ठीक है अभी नहीं, पहले से आप जो भी पढ़े हैं जी सर उससे, और आपका जो बयान है उसमें थोड़ा टू बी वेरी फेयर बड़ा मजहूल किस्म का है। आपने उस आयत का भी जिक्र कर दिया और उसको शर्त भी रखा, तो इसका मायने यह है कि हम कुरान को सही तरह से समझ नहीं रहे हैं। एक हाथ फिर उठा हुआ है हमारा का, इस आयत के इस टुकड़े के बारे में कुछ कहना चाहती है हमारा, उससे सुन के फिर मैं इसको डिस्कस करूंगा इंशाल्लाह। मैं तो सिर्फ ये कहना चाह रही थी कि माँ जो है वो यहाँ इसमें मौसूल है, उसका मफूल तो है, और फिर इसमें मौसूल है उसका सिला बिहिम मिन दुर्रिन होना चाहिए कि जो कुछ वो जो उनको तकलीफ में डाले हुआ था।
यही बड़ी प्रॉब्लम, यही बड़ी प्रॉब्लम है जो आप लोगों को भी मुझे ठोक के बजा के सीधे करना है। यहाँ पर देखिए कोई तारीखी हवाला नहीं है। एक बात गौर से सुनिए, यह आयतें थोड़ी मुश्किल है, यह कुरान को इसी तरह से समझा जा सकता है। कोई उस पुराने खहद का जिक्र नहीं है, बल्कि अल्लाह सुबहानहु ताला के की जो आदत है जिससे लोगों को डील करते हैं वो ये कि उनको कभी तकलीफ में मुब्तदा करते मुब्तला करते हैं तो वो तकलीफ में पढ़ के अल्लाह की तरफ रुजू हो जाते हैं और फिर अल्लाह पे ईमान लाते हैं या नेक अमल करते हैं। कभी उनको भटका देना चाहते हैं तो उनको बहुत ही राहत दे देते हैं तो उस राहत में भी भटक जाते हैं। एक जनरल आयत है जिसका पिछली आयत से ताल्लुक है या कोई हिस्टोरिकल वाकया नहीं है सिवाय इसके कि पिछली कौमों को का जिक्र भी इसमें आ गया है और ये ऐसे बीच में शुरू हुई है आयत वो मा रहमनाहुम व कशफना बिहिम। इसमें कई चीजें महजूफ हैं। गौर से सुनिए मेरी बात, ये रहमनाहुम व कशफना से शुरू हुई लेकिन अगर आप गौर करें इसके ऊपर आयत पे तो आपकी समझ में आएगा कि ये रहमना और कशफना भी मिन जुर्रिन जो है ये कब आता है। ये किसी तकलीफ में, जिसका आगे जिक्र है जुर्रिन, किसी तकलीफ में मुब्तला कर देते हैं, उनके ऊपर कोई आफत आती है और उसके बाद यानी थोड़ा सी चीज़ें इसमें हैं। अल्लाह सुबहान व तआला बास लोगों को बास कौमों को तकालीफ में भी मुब्तला किया और उसकी वजह से वो अल्लाह की तरफ पलटे और वहाँ पर कुदरत के खायल हुए। लेकिन इन लोगों के बारे में जिनके बारे में लना के गुन ये रास्ते से भटके हुए हैं, ये दिल की ऐसी कसाफत की तरफ इशारा है, दिल की ऐसी सख्ती की तरफ इशारा है कि उसके बारे में एक शर्तिया जुमले के साथ, इंशाइया जुमले के साथ अल्लाह सुबहानहु ताला फरमा रहे हैं हम। अब उसमें जो चीज़ें छुपी हुई हैं वो क्या है, वो किसी तकलीफ में अगर हम उनको मुब्तला कर दें जिसका थोड़ा सा जिक्र मिन जुर्रिन है और उसके बाद अपनी रहमत से रहम ना हूँ व कशफ ना माँ भी मिन जुर्रिन, जिस तकलीफ में हम मुब्तला किए उसको हटा भी दें। ये आजमाइश के तरीक़े हैं, ये आजमाइश के तरीक़े हैं और इस तरह से पिछली कौमों को आजमाया भी गया, उनको तकालीफ में भी मुब्तला किया गया, उन पे हल्के अजाब भी आए। एक अजाब तो होता है कि कौम पूरी ख़त्म हो जाती है, मिटा दी जाती है, एक अजाब वो होता है जो कौम पे वक्ती तौर पे आता है और फिर वो अल्लाह सुबहानहु तआला से दूर कर देते हैं, जब वो ईमान लाते हैं तो वो दूर हो जाता है। तो ये एक जनरल आयत है और ये नाकिबून भटका हुआ जो पिछली आयत में हम पढ़े हैं उससे लिंक है। हम किसी तकलीफ़ में उनको मुब्तला करें और फिर उनके ऊपर रहम करके उस तकलीफ से अगर उनको नजात भी दे दें तो उनके दिल इतने सख्त हैं कि वो अपनी गुमराही में ही रहेंगे और वो जो है ईमान लाने वाले लोग नहीं है। ये चूंकि आखिरी दौर की आयतों में है तो फैसला कुन बात, जैसे सूरह बकरा की इब्तदाई आयतों में कुरैश के बारे में कहा गया कि अब वो ईमान लाने वाले नहीं हैं, उसी कस्म की एक आयत है और जनरल बात है। उस कहत से ना हो गया बल्कि है, ना हमने ऐसा किया बल्कि है, बल्कि एक शर्तिया इंशाइया जुमला है। अगर हम किसी कौम को किसी बस्ती को तकलीफ़ में मुब्तला कर दें
और फिर उस तकलीफ से अपने रहम की वजह से उस तकलीफ को दूर कर दें। तो अब ये शर्त का जवाब यह है लज्जू फी तुगयानिहिम यामहून। अब ये जो खुरैश हैं जिनको ये 13 साल तक इनके पीछे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम किया, इनको ईमान की दावत दी, इनके दिल इतने सख्त हैं कि अब इनके ऊपर कोई बड़ा अजाब ही आएगा तो उस वक्त वो सीधे होंगे। ये बड़े अजाब से पहले हर कौम के ऊपर छोटे मोटे अजाब, तकलीफ के चीज़ें, आंधियाँ, सैलाब, ये सारी चीज़ें उनके ऊपर आते रही हैं, कैद भी आता रहा है, लेकिन ये पूरी कौमों के लिए हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है इस आयत का। और कंपेयर हम करेंगे उस वक्त के कुरैश या आज या क़यामत तक जो भी ईमान नहीं लेंगे उन पे कोई तकलीफ, कभी बीमारी आती है तो फिर उसमें भी इंसान अल्लाह की तरफ रुजू हो जाता है, कभी मुफलिसी आती है उसमें भी अल्लाह की तरफ रुजू हो जाता है। तो अल्लाह सुबहान तआला राह रास पे लाने के लिए कई तरीक़े इस्तेमाल करते हैं, कोई तकलीफ में मुबतला करते हैं, उस तकलीफ को दूर कर देते हैं तो उस सूरत में बंदा अल्लाह की तरफ रुजू हो जाता है, शाकिर और साबिर बन जाता है। उसी तरह से ये एक जो कौम उस वक्त थी जो इतनी भटकी हुई थी कि वो अपने रास्ते से हट ही नहीं सकती, उनके बारे में अल्लाह सुबहानहु तआला एक पहले तो शर्तिया बात कर रहे हैं कि अगर हम इनको किसी तकलीफ में मुब्तला कर दें, ये आदतुल्लाह में से है, और फिर अपने रहम से हम दूर कर दें उनको उस तकलीफ से, तो ऐसी सूरत में ये जवाब शर्त होगा। बात कुछ बहुत गहरी है, समझने की है कि इसमें कोई पास्ट वाकया नहीं है, ऐसा हुआ हमने मुब्तला कर दिया और फिर उनको हमने उससे नजात दी, ऐसा कुछ नहीं है। एक शर्तिया बात है, एक शर्त अल्लाह सुबहानहु तआला जो पिछली कौमों के साथ हो चुका है, इन कुरैश के साथ भी हुआ है, कोई बड़ा अजाब नहीं, छोटा अजाब आता है और उस छोटे अजाब से अल्लाह के रहम की वजह से उस अजाब से छुटकारा अगर मिल जाता है तो बाज़ लोग राह रास्त पे आ जाते हैं और ईमान ले आते हैं, और बाज़ वो होते हैं कि ये सब के बावजूद भी वक्ती तौर पे अल्लाह को पुकारेंगे लेकिन उसके बाद जब फिर वो अजाब चला जाए तो फिर अपनी रविश पे आ जाएंगे। इतना टुकड़ा बहुत अहम है समझने के लिए, मेरे समझ में ये नहीं आ रहा है कि कितने लोग मेरी बात समझ रहे हैं। इट्स ए जनरल कंडीशनल सेंटेंस रिफ्लेक्टिंग द पास्ट हिस्ट्री ऑफ द नेशंस जिनके ऊपर अजाब आया, उस अजाब की वजह, सारी बातें छुपी हुई हैं इसमें, उस अजाब की वजह से कुछ लोग ईमान लाए जिनके अंदर ईमान का जज्बा था, लेकिन कुछ इतने सख्त दिल होते हैं उसके बावजूद भी ईमान नहीं लाते तो पूरी कौम को या तो डुबा दिया जाता है जैसे नूह अलैहि सलाम को की कौम को डुबा दिए, या फिर आंधी से उनको ख़त्म कर देते हैं, चिंगार से ख़त्म कर देते हैं, या आग की बारिश होती है, पत्तों की बारिश होती है और उसके बाद फाइनल डिसीशन उनके बारे में हो जाएगा। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु सुबहानहु तआला ने वादा फरमाया था कि आपकी पूरी कौम को पिछली कौमों की तरह एकदम पूरी कौम ख़त्म नहीं होगी, एक एक ग्रुप होगा जिसके ऊपर उनकी बदअमालियों की वजह से अजाब आएगा। तो एक वो नाकेबून है, और आजमाइश के जो तरीक़े हैं वो ये कि किसी तकलीफ में मुब्तला करना और उस तकलीफ को हटा देना, ये सिर्फ उनके दिलों को नरम करने के लिए होता है, लेकिन ये इतने सख्त दिल हैं कि अगर ये चाल भी हम चल लें, ये अपनी आदत के मुताबिक अगर हम ये काम भी कर लें, हम उनको किसी तकलीफ में मुब्तला करके उस तकलीफ से नजात भी दे दें
तो उसके बात का जवाब है, उनके दिलों की सख्ती का ख्याल है कि ललज्जु फी तुग्यानिहिम यौमा, जिसको भी हम करेंगे इसकी ग्रामर भी। पहले ये समझिए कि इतना टुकड़ा है, इसका समझना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ योर अंडरस्टैंडिंग, व्हाट जा गई सर, बिल्कुल अब बिल्कुल समझ में आ गया कि ये कोई पिछले किसी बात का रेफरेंस नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला एक तरह का सार्केस्टिकली भी कह रहे हैं कि अगर हम उनको मुब्तला करके उस मुश्किल में से निकाल भी लें तब भी वो लोग अपनी सरकशी से बाज आने वाले नहीं है, उनके दिल इतने सख्त हैं। अब समझ आ गई सर। वैसे वो शाजियान खैद का भी जिक्र, वो कोई खैद का जिक्र, ज्यादा से ज्यादा हम जो है वो इंसानी तारीख का हवाला दे सकते हैं, पुराने जितने वाकयात हुए अंबिया के साथ, उनके बार बार उनको दूसरे तकालीफ में भी मुब्तला की है, हर किस्म की कोशिश की है कि वो ईमान ले आएं और अपनी बदखसलतियों से दूर हो जाएं, उसके बावजूद जब वो ईमान नहीं लाए तो अल्लाह सुबहानु तआला ने उस पूरी कौम को, उस कौम के जितने नाफरमान थे, ईमान नहीं ला रहे थे, उसको ख़त्म कर दिया। और फिर वो जो है बाइद कौमन लूत कौम, उस कुरान में कई जगह आप पढ़ के आए हैं, दूर हो गई वो मलून कौम, वो मलून कौम में लूत या फिर दूसरी। सो इट दिस पार्ट इज ए जनरल कंडीशन जो आदतुल्लाह में शामिल है, अल्लाह सुबहानहु ताला लोगों पे जो अजाब या सख्ती नाजिल फरमाते हैं उसकी वजह उनको कोई तकलीफ देना नहीं होता, बल्कि उनको राह रास्त पे लाने के लिए वो तकलीफ एक काम करती है, वो अल्लाह की तरफ तकलीफ में ज़्यादा रुजू होते हैं। लेकिन इनके दिलों की सख्ती, जो वो भटके हुए रास्ते पे चल रहे हैं, जो बुत परस्ती कर रहे हैं, जो किसी खस्म का शिर्क कर रहे हैं, जो बदअमालियों में मुब्तला हैं, उनके लिए अगर हम ये भी करके देख लें तो ये आखिरी आखिरी स्टेज, फिर वो उसके बाद मदनी ज़िंदगी में हम पढ़ेंगे ग़ज़वे बदर भी हुआ, उसमें 70 इनके सरदार थे वो मारे गए, कत्ल किए गए, तो ये आगे उनके ऊपर जो सज़ा है वो फिनिश, जब ख़त्म हो गए तो फिर सज़ा भी ख़त्म होगी, बाकी सज़ा सारी जो है वो आखिरत में उठाएंगे वो लोग, दुनिया भी सज़ा से ख़त्म हो गया। लेकिन आजमाने के लिए कुछ मुश्किलात में है ना, जिस्मानी मुश्किलात, ज़ुर आम तौर पे जिस्मानी तकालीफ को कहते हैं, भूख में या बीमारियों से अगर हम उनको मुब्तला कर दें तो वो उसके बाद फिर अपने रहम से हम उस तकलीफ को दूर कर दें, तो ये एक सूरत है अल्लाह की तरफ रुजू होने की। इससे जनरल कंडीशनल इंशाइया सेंटेंस हमारा ने समझ ली। और सर, मुझे समझ आए कि जो लोग जो पहले दिन से दुनिया बनी आज तक यानी कयामत तक जो लोग भटके हुए रास्ते पे होंगे, जो नाकेबून होंगे, उनके बारे में अल्लाह ताला ये खबर दे रहे हैं कि अगर हम उनके ऊपर रहम करें, उनसे तकलीफ दे के दूर भी कर लें तो भी वो यही करेंगे। इसीलिए पिछले कौमों में जिस पे अजाब आया, अल्लाह सुब्हान ताला जानते थे कि वो कभी रास्ते पे नहीं आएंगे, तो इसीलिए उन पे अजाब फिर आया क्योंकि वो यही थे, भटके हुए थे। वो भी है, और यही के खास तौर से ये उस वक्त कुरैश से खिताब हो रहा है, और उनका जो भटका हुआपन था या उनके दिल इतने सख्त हो गए थे कि उनके बारे में फैसला कौन बात हो रही है कि ये ऐसा आसानी से ईमान लाने वाले नहीं हैं, हमारे जो तरीक़े हैं इनके ऊपर कारगर होने वाले नहीं हैं। ये आज के भी जितने कुफार हैं, जितने मुशरिक हैं, उन सब के लिए भी है कि वो तकलीफ में कुछ अल्लाह को याद कर ले। ऐसी बहुत सी आयतें हम कुरान में पढ़े हैं और आगे भी पढ़ेंगे कि अगर बंदे को कोई तकलीफ में मुब्तला कर देते हैं तो बड़ी लंबी चौड़ी दुआएं मांगता है, लेकिन जब हम उसको राहत देते हैं तो फिर वो हम उस तकलीफ को भूल जाता है
और फिर अपने पुराने रास्ते पे चलने लगता है। तो इसमें इंसान की फितरत और अल्लाह सुबहानहु तआला की आदत, तो किसी बंदे पे जुल्म नहीं करते लेकिन उसको किसी को पनिश भी हम करते हैं, औलाद को पनिश करते हैं तो उनकी भलाई के लिए करते हैं, उनके उनको नुकसान पहुंचाने के लिए कोई किसी को सजा नहीं देता। बल्कि वैसे ही अल्लाह सुबहानहु तआला भी अपने कोई बंदे हों उनसे बे इंतहा मोहब्बत करते हैं। बंदा जितनी मोहब्बत करता है उससे हजारों गुना ज्यादा अपने बंदों से मोहब्बत करते हैं, लेकिन पनिशमेंट जो होता है उनको सही करने के लिए होता है। बाज उससे सीधे हो जाते हैं, बाज अपनी वो कुत्ते की दुम कहते हैं वैसे ही रहते हैं कि फिर वो कभी सीधी नहीं होती। So this ayat and some coming verses are very difficult to understand, but there is a background. Us background mein hi usko hum samajh sakte hain ki wo Allah subhanahu wa ta'ala ki aadat ya fitrat kya hai, logon ko itni mohabbat karne ke bawajood apne bandon se usko azab mein mubtala karte hain. Ye bada azab nahi, chote mote azab, बीमारियां, मुफलिसी इसमें मुब्तला करते हैं खयात में, और उसका मकसद ये होता है कि वो अल्लाह की तरफ रुजू हो जाए और फिर उससे राहत भी दे देते हैं उससे, ताकि बंदा फिर अल्लाह की तरफ पूरे तौर पर रुजू हो। तो ये उनके ख्वाहिश के बारे में, या आज भी जितने कुफार हैं उनको आप सर पटक लीजिए उनके सामने, वो ईमान लाने वाले हैं इल्ला माशाल्लाह, सिर्फ अल्लाह चाहे तो। ये थोड़ा सा बहुत गौर व फिक्र के बाद ही आप इस आयत को समझ सकते हैं, या कोई माजी का वक्त या कोई खैत का जिक्र, वो कुछ भी नहीं है, बल्कि अल्लाह सुबहानहु तआला बावजूद अपने बंदों से बे इंतहा मोहब्बत करने के उनको तकालीफ में क्यों मुब्तला करते हैं, उसका एक पर्पस होता है है। वो पर्पस ये होता है कि बंदा उसकी तरफ रुजू हो जाए। ये कोई वाहिद आयत नहीं है, कुरान में ऐसी बहुत सी आयतें हैं, पढ़े भी हैं और आगे भी पढ़ेंगे। Is it clear up to some point, Fatima? अल्हम्दुलिल्लाह सर, यही बात है कि ये हमारे लिए आज भी अप्लाई होती है, ना सिर्फ कुरैश के लिए, मुसलमान भी सर दिल नहीं सब जितना आजमाइश हो उनको नहीं सबक मिलता, तो अल्लाह ताला हम सबके दिलों को नरम रखे। बिल्कुल ही है ना, यही होता है। और आमतौर पे बीमारी में या इसमें अल्लाह सुबहानहु तआला से और ज्यादा करीब होता है, दुआएं मांगता है बंदा, लेकिन जब फिर अच्छी आसाइश की जिंदगी या सेहत की जिंदगी मिल जाती है तो बाज लोग उस वक्त थोड़े से नाशुक्र भी हो जाते हैं। और फिर अल्लाह के जो बंदे हैं वो तो हर हालत में साबिर और शाकिर होते हैं, मुसीबत आई तो सब्र करते हैं और राहत मिल जाए तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। हर बात पे अल्लाह का शुक्र, हर किस्म के हैं, लेकिन यहाँ पर बात वो जो अल्लाह के मैसेज से इनकार करते हैं उनकी बात हो रही है। इससे जनरल थिंग, ठीक है साजदा, तुम्हारा हाथ बीच में उठा था, कुछ कुछ बोलना है। राशिदा खावर, Is this clear up to some point? जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, का बिल्कुल क्लियर हो गई है कि अल्लाह ताला जब तकलीफ देते हैं तो उसका कोई ना कोई पर्पस होता है कि बंदा जो है राह रास्त पर आ जाए, उसकी तरफ मुड़ जाए, लेकिन बाज बंदे जिनके दिल सख्त होते हैं वो मोड़ अपने आप को मोड़ नहीं पाते, वो अपने में रहते हैं। सूरह बकरा में भी वो यहूदियों बन इसराइल के बारे में थी, इनके दिल पत्थर हो गए हैं, बल्कि पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए हैं, पत्थरों में से भी बाज ऐसे हैं कि खशियत अल्लाह से गिर पड़ते हैं, उनमें से पानी बहने लगता है। ये सूरह बकरा में भी पड़ गया है इसी कसम की बात, कि वो ऐसे दिल सख्त हो जाते हैं कि सजा का भी कोई असर नहीं होता। जी बहुत से डिफरेंसेस हैं जो हम इतने टुकड़े के लिए दे सकते हैं। जी सर, क्लियर है?
जी सर अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो था कि मतलब क्योंकि बैकग्राउंड में वो कुरैश के बारे में सारा चल रहा था, तो इन पर्टिकुलर कुरैश और इन जनरल द होल मतलब हम लोग सारे जो हैं उसके लिए एड्रेस ही हैं हम लोग। सर बस अल्हम्दुलिल्लाह हो गया क्लियर। चलिए उसके बाद कोई शाजिया कंटिन्यू। सर बिस्मिल्लाह ललज्जु फी तुग्यानहिम या महून। अब ये उसका जवाब आ रहा है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अगर हम उन पे रहम भी कर देते, दूर भी कर देते तकलीफ को, तो भी ललज्जु यकीनन वो डटे रहते, अड़े रहते। फी तुग्यानहिम व्हाट क्या लज्जु लज्जा लाम जीम जीम लज्जा है उसके माने क्या है? वो अड़ गया लाइक वो अड़ा या वो उसी में अपने बिलीफ में फंसे हुए रहते, अपने बिलीफ पे ही कायम रहते, हालांकि ये जो तकलीफ में मुब्तला करना और उससे नजात देना ये अल्लाह सुबहान व तआला का एक तरीका है लोगों को राय रास्त पे लाने का, लेकिन इनके बारे में जिनके दिल पत्थर हो जाए या सख्त हो जाए उनके बारे में खबर है शर्त के बाद लज्जु फी तुग्यानहिम। और ये या महून का वर्ड आया है, ये भी आपके लिए कोई नया नहीं है। जी सर पहले सूरह बकरा की इब्तदाई आयतों में जी सर क्या था वो या महून की आयत किसको याद है? या महून वही था सर। ये लज्जु भी है उसमें, हम जो सूरह मुल्क रोजाना पढ़ते हैं उसमें भी ये लज्जु आया है, उसमें भी लज्जु वो एक अपनी किसी बात पे अड़ जाना या फिर जो है उसके अंदर फंस जाना यानी उसी के अंदर गर्क रहना, ये ऐसे ही होता है। बिलीव जो होता है वो ऐसी चीज होती है कि उसके अंदर इंसान को हक और बातिल में फर्क महसूस नहीं होता अपने बिलीव में। अब जितने भी लोग जिस किस्म का बिलीव रखते हैं उस बिलीव से सिवाय अल्लाह के उनको कोई नहीं, बात पहुँचा सकते हैं लेकिन वहां से निकलना वो अल्लाह की तरफ से अगर हिदायत हो तो ही निकल सकते हैं। इसलिए जितने कौमें हैं चाहे वो यहूद हो नसारा हो काफिर हो हिंदू हो या फिर मुसलमानों के मुख्तलिफ फिरके हो हमारे, किसी शिया को आप आसानी से सुन्नी नहीं कर सकते, सुन्नी को शिया नहीं कर सकते, और दूसरे जो मुख्तलिफ किस्म के बिलीफ रख सकते हैं उनको सही अकीदे की तरफ नहीं ला सकते। सिर्फ अल्लाह का पैगाम उन तक पहुंच जाए और फिर अल्लाह की तौफीक हो तो वो अपने अकीदे से सीधे रास्ते की तरफ आते हैं, वरना हक और बातिल का फर्क उनके अंदर खत्म हो जाता है तो वो धंस जाते हैं। फी तुग्यानहिम तुग्यान के हालांकि तुग्यानी के माने बिल्कुल अलग होते हैं, यहाँ तुग्यान के माने सरकशी नाफरमानी जिद सरकशी में या महून बढ़ते ही जाते हैं, आगे बढ़ते ही जाते हैं, उस पर पलट के नहीं आते सही रास्ते की तरफ जिसके लिए अल्लाह ने अंबिया को भेजा, उनकी तालीम का इंतजाम किया, उनको दुनिया में रहने का तरीका बताया अंबिया के जरिए, आखिरत का नजारत और बशारत वाली आयतें उसका भी जिक्र फरमाया, यहाँ थोड़े दिन जब तक जियो अगर अल्लाह के बताए हुए तरीक़े से ज़िंदगी गुजारोगे तो क्या इनाम मिलेगा, उससे रोगर्दानी अगर करोगे तो वहाँ पर क्या सज़ा मिलेगी, ये सारी चीज़ें ये अल्लाह की मोहब्बत ही है अपने बंदों से कि उनको ये आजमाइश से किसी को बचा के निकाल लेते हैं और उसके लिए अम्बिया को भी भेजा। सर किसी ने एक मुफ्ती साहब से सवाल किया था कि कैसे पता चलेगा जो मुसीबत आई है वो इम्तिहान है या सज़ा, तो उन्होंने कहा कि अगर तो बंदा उस मुसीबत के वक्त में अल्लाह से और करीब हो जाए तो इसका मतलब है ये उसका इम्तिहान था, और अगर वो दूर हो जाए तो वो उसकी सज़ा थी। तो सर ये काफ़ी क्लोज हो रहा है जिस तरह आप समझा रहे हैं, लाइक मुझे वही उनका जवाब समझ आ रहा है कि सही बात है कि जो लोग रास्ते पे होंगे वो और अल्लाह से करीब हो जाएंगे और जो भटके हुए होंगे वो और दूर हो जाएंगे उस मुसीबत के वक्त में, तो उनके लिए ये अल्लाह का एक तरह से सज़ा या अजाब होगा और जो लोग करीब हो जाएंगे अल्लाह के वो अल्लाह के नेक बंदों में से हो जाएंगे।
امتحان میں سے آپ کو مفتی ہیں, اپنی جگہ ہر ایک کی اپنی فکر ہے, ہر ایک کا اپنی سوچ ہے. سب سے پہلے تو کیسے پہچانو گے ہی سوال حجت والا ہے. ہم کو پہچاننے کی ضرورت ہی نہیں ہے, آزمائش ہے یا ہمارے گناہوں کی سزا ہے. جو بھی مصیبت ہے وہ تقدیر پہ ہمارا بلیو ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے ہے. اور اگر ہم ایمان کی حالت میں ہیں, نیک کیاں کرتے ہیں, اس کے باوجود بھی کوئی مصیبت آتی ہے تو خود ہی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ ہماری آزمائش ہے. اور بھٹکے ہوئے ہیں تو ان کو تو خود ہی سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ عذاب ہے. یا وی شوڈ ناٹ ڈیسائڈ اٹ, جو کچھ بھی ہے وہ پانچ میں کرتے ہیں. اور ایمان کا ایک تقاضا ہے, وہ فائیو پلرس کے علاوہ چھٹا ایک پلر ہے, وہ تقدیر پہ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دینے اور لینے کے اوپر پورا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے وہ لکھ دیا ہے. بعض وقت وہ گناہوں کو پاک کر, گناہوں سے پاک کرنے کے لیے بھی جسمانی تکلیفیں, لوگ بیمار ہو جاتے ہیں, اور اس کا جو اجر ان کو صبر کا ملتا ہے اس سے پچھلے گناہ یا غلطیاں ساری معاف ہو جاتی ہیں. بہرحال کٹ حجتی سوالات سے مجھے نہ کبھی انٹرسٹ رہی, نہ کوئی مفتی یا کوئی عالم یہ بتا سکتا ہے کہ اس کی ایک کسوٹی ہے, اس سے سمجھو کہ یہ عذاب سزا کے لیے ہے یا پھر آزمائش کے لیے ہے. بس جو بھی ہے اللہ کی طرف سے. وی آر ناٹ دی اتھارٹی ٹو ڈیسائڈ. ہم کو نہیں معلوم ہم سے کتنے گناہ ہوئے یا ہم سے کتنی غلطیاں ہوئے, ہمارے لیے سزا ہے یا آزمائش ہے. وی ڈو ناٹ نو. اعمال تو کر لیتے ہیں لیکن اللہ کے پاس قبولیت, وہ میں بتایا تھا مجھ سے پہلے بھی کہ اعمال کے لیے دو محرک ہوتے ہیں. محرک معنی کوئی ہم عمل کرتے ہیں تو اس کے لیے کسی کی محبت میں کرتے ہیں اور اس میں ہماری نیت شامل ہوتی ہے. اللہ سے, اللہ کے رسول کی محبت میں اگر کوئی عمل کرتے ہیں, اب یہ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کرامن کاتبین کو ہمارے لیفٹ اور رائٹ بٹھا کے رکھے ہیں, ان کا کام کیا ہے؟ رائٹ والوں کا کام نیکیاں لکھنا اور لیفٹ والوں کا کام کیا ہے؟ گناہ لکھنا. یہ جب بندہ کوئی بھی نیکی کر دیتا ہے اس فرشتے کا کام اس نیکی کو لکھنا ہے, اور جب اس سے کوئی برائی سے زد ہو جاتی ہے تو یہ لیفٹ والے کو. لیکن اس فرشتے کے فرشتوں کو بھی ایک بات کا علم نہیں دیے اللہ سبحانہ تعالیٰ, تو وہ بات ہے کہ کس نیت سے وہ نیکی کیا, کس اس میں محبت کتنی تھی اللہ اور اس کے رسول سے. یہ علم صرف اللہ کے پاس ہے, وہ اس کی نیت کو جانتے ہیں کس نیت سے. وہ نیکی لکھی بھی ضرور رہے گی اعمال نامے میں, لیکن اللہ کے علم میں ہے کہ اس کی نیت کتنی تھی, اللہ اس کے رسول سے کتنی محبت میں اس نے وہ نیکی کی, یا پھر برائی تو خیر محبت میں ہوتی نہیں, بہرحال اس کی بعض برائیوں میں اس کی نیت دیکھی جاتی. وہ دو چیزیں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ انسانوں کے اعمال کا, اس کا علم صرف اپنے پاس رکھیں. کسی فرشتے کو انسان بھی دیکھ کے کہتا ہے بھائی کتنا نیک آدمی ہے, اتنا خیر خیرات کرتا ہے, نمازیں پڑھتا ہے, یہ کرتا ہے, وہ کرتا ہے, ظاہری بات ہے. ہم اس کی نیت کو نہیں دیکھتے کہ وہ سارے اعمال اس کے قبول بھی ہو رہے ہیں. نیت کیا ہے وہ فرشتے کو بھی نہیں معلوم, فرشتوں کو بھی نہیں معلوم, بلکہ وہ علم صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے کہ اس کی نیت کیا ہے اور اس کو رسول سے اور اپنے رب سے کتنی محبت ہے. وہ محبت کا پیمانہ بھی صرف اللہ ہی کو معلوم ہے. ٹھیک ہے, تو وہ چیز ایسی ہے کہ جس کا علم اللہ کے پاس ہے, اسی لیے یا تو مصیبتیں بھی آتی ہیں, راحتیں بھی آتی ہیں, سب زندگی کے ساتھ ہیں, اور اسی پہ ایمان لانا
खादर जिसे कहते हैं वही हमको बताया गया। चलिए इसको एक बार थोड़ा सा शाजिया के बाद कोई एक बिलीफ करके सुनाए, वो फिरदौस हुसैनी करें इसको ब्रीफ जल्दी से ताकि हम आगे बढ़े। दो तीन आयतें थोड़ी बहुत ही कंफ्यूजिंग है लेकिन वो खुलना जरूरी है, उसको ऐसे ही पढ़ लेने से कोई मजा नहीं आएगा कुरान का। वलौ रहिमनाहुम वकशफना मा बिहिम मिन दुर्रिन, ये जुमले इंशाइया शर्तिया है, वाउ हर्फ रब्त है, लौ हर्फ शर्त है और रहिमनाहुम फेल शर्त बन जाएगा। रहिमनाहुम में फेल फाइल और मफूल है, फेल है रहिमा, ना फाइल है ना जो अल्लाह ताला की तरफ है और मफूल है हम जो हम सब के लिए है और पिछली कौमों के लिए है, जनरली very good. लोगों के लिए। ये हम जो है ना ये किसी खास का जिक्र होने के बाद प्रोनाउन यूज होता है, ये भी अरबी का स्लोब है कि इन जनरल हम वो लोग जिनको अल्लाह ने सजा दी या मुसीबत में मुब्तला किया उसके लिए आया है, ना यहाँ कुरैश हैं या ना कोई और किसी के लिए ये प्रोनाउन रिपीट नहीं हुआ, बल्कि इन जनरल वो लोगों को, अगर हम वो लोग कौन हैं वो कोई भी जो ईमान नहीं लाता उसकी तरफ इशारा है। वेरी गुड, चलिए और फाइल है ना जो अल्लाह ताला की तरफ है, मा बिहिम मिन दुर्रिन, मा जो है सर मैं हमेशा से कंफ्यूज हो जाती हूँ इसमें मौसूल बोलना या इसको मफूल, जो चाहे बोल सकते हैं, अब जो चाहे बोल सकते हैं, वो असल मकसद नहीं है हमारा, असल मकसद नहीं है, उसको इसमें मौसूल सिला भी बोल सकते हैं या माँ को कशफना का मफूल भी बोल सकते हैं, उसके बाद जो है उस मफूल की वजाहत है बिहिम मिन जुर्रिन, है ना, जो कुछ की वजाहत आ रही है जिसमें जिस तकलीफ में वो मुब्तला थे उसको अगर हम दूर, तकलीफ देने वाले भी अल्लाह सुबहानहु तआला है। इट्स नॉट वेरी पर्टिकुलर कि आप सिर्फ ग्रामर कर लें और कुरान का जो असल मकसद है जो मैसेज है वो आपसे छूट जाए, वो नहीं होना चाहिए, है ना। माँ को अगर आप इसमें मौसूल और इसको सिला लेंगे तो भी सही है, अगर माँ को आप उसका मफूल भी ही लेते हैं और मफूल भी ही की वजाहत जिसमें वो थे वो जिसमें जो है वो मजीद वजाहत के लिए जार मजबूर दोनों के साथ आया मुतालक है कशफना रेफरिंग टू माँ, है ना, उसमें मैंने जिसमें, है ना, या कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, हमारा ने इसको अड़ गई कि इसको इसमें मौसूल और सिला कहेंगे, शाजिया अड़ गई कि इसको जो है मफूल भी ही कहेंगे, ऐसे नहीं, ये मुतालक उसके कशफना के भी हैं रेफरिंग टू माँ जिसमें भी वो मुब्तला थे उसको हम दूर भी कर देते हैं, है ना, बिहिम मिन ज़ुर्री जार मजरूर, तो ये सब जो है उसकी उतनी अहमियत नहीं है कि हम सिर्फ ग्रामर सही कर लें, वी आर नॉट डूइंग ओनली द ग्रामर ग्रामेटिकल पार्ट ऑफ द कुरान बट वी वॉन्ट टू अंडरस्टैंड इट, आप चाहे उसको मौसूल से ला लेके समझें या फिर मफूल भी ही उसकी वजाहत, और कशफना भी माँ को रेफर कर रहा है, उस कशफना को रेफर कर रहा है भी और फिर माँ को भी रेफर कर रहा है जिसमें थे, जिसमें क्या है वो मुबम है जिसमें जिस तकलीफ में वो मुब्तला थे। डोंट कन्फ्यूज ये, इसमें बहुत ज़्यादा हमको बहस करने और वो मौसूल है सिला है या फिर मफूल है या फिर उसकी वजाहत है, लेकिन उस आयत ऐसी खुल के आनी चाहिए कि उसके अंदर कोई डाउट ना हो। अरे बस समझ में फिर दोस्त जी सर, हम कोई ग्रामर की किताब नहीं पढ़ रहे जी।
लेकिन ग्रामर से मदद ले रहे हैं कुरान को समझने के लिए। जी चलिए आखिरी टुकड़ा जल्दी से लज्जू फी तुगयानिहिम या महून लाम ताकीदी है लज्जू में फेल है लज्जा और फाइल है थर्ड पर्सन प्लूरल वो सब अड़े हुए थे थर्ड पर्सन प्लूरल रेफरिंग टू किसको रेफर हम कर रहे हैं हम सबको और पिछली कौमों को जनरल फी तुगयानिहिम जार मजरूर मुतालिक लज्जू तुगयानिहिम मुरक्कबे इजाफी है और या महून जो है सर मैं इसको हाल समझ रही थी हो सकता। कोई उसमें गलती भी नहीं है लेकिन बहरहाल वो या महून पूरा एक फेलियर जुमला है वो उसमें फंसते जाते हैं उसमें आगे निकल जाते हैं अपनी नाफरमानी में सरकशी में ओके या महून आमतौर पे फेल के बाद किस हालत में वो फेल हो तो उसको हाल कहेंगे अगर इब्तदाई तौर पे अगर आप हाल भी समझ लेते हैं तो हमारा कोई नुकसान नहीं हो रहा है लेकिन वो उसका एक सही मुकाम यही है कि उस ये दोनों बातों को बता के या महून वो उसमें आगे बढ़ते जाते हैं उसमें धसते जाते हैं उनके अपनी नाफरमानी में ये उसका मकसद है लेकिन अगर आप कर लेते हैं तो कोई गुनाह नहीं कर रहे हैं ओके लेकिन मकसद ये है आम तौर पे हाल का डेफिनेशन ये है कि कोई फेल किसी हालत में हो ये या महून कोई हाल में नहीं हो रहा है बल्कि उनका उनकी फितरत और को बयान कर रहा है कि उनकी तुगयानी में दे सर पार से फंस जाना आगे बढ़ जाना ठीक है जी हमारी जो ग्रामर है उसका मकसद ये है कि कहीं कोई चीज को हम फेल फाइल से उससे मिला के गलत ना समझें वरना बहुत से लोग यही आयतें पढ़ के उसके जो तफसीर बताएंगे सवालात के कुछ जवाब देंगे उसमें बहुत कंफ्यूज भी कर देते हैं और फिर उसमें बहस भी होता है अपने बिलीफ के लिहाज से आयतों की तफसीर को भी ला लेते हैं मुख्तलिफ लोग हैं बात के जो अइमा हैं उनके मानने वालों में भी तफसीर में उनके अकायद का जिक्र आ जाता है उनके अकायद झलकते हैं वो अकायद कोई भी हो कुरान को बगैर किसी अकीदे के जैसा कलमा पढ़ने के लिए दिल को पहले झाड़ू देना पड़ता है उसका सफाई पोछा करके बिल्कुल साफ कर देना कि अब कोई भी हस्ती ऐसी नहीं है जो इबादत के लायक है बिल्कुल साफ हो गया दिल अब उसमें कोई चीज आ ही नहीं सकती अब उसके अंदर सिर्फ बिठाना है दिल में तो वो अल्लाह की जात है जिसकी इबादत की जा सकती है उसी तरह से उसको समझने के लिए अकायद जो होते हैं वो रख के अगर कुरान को पढ़ेंगे तो अपने अकीदे के मुताबिक या मुफस्सिर के अकीदे के मुताबिक मायने निकलते हैं बहुत से आप कहीं भी अगर पहले तो पढ़ना नहीं चाहिए मुक्तदियों को लेकिन आप शियाओं के भी तफासिर हैं पढ़ के देखिए हम उनके वो नापाक लोग हैं क्या नाम है उनका कादियानी की भी तफसीर है कुरान से ही कुरान पढ़ के ही कुरानी आयत से ही तफसीर करते हैं कोई नई चीज लिखी हुई नहीं लाते यही कुरान पढ़ते हैं लेकिन तफसीर उनके अकीदे के मुताबिक निकाल लेते हैं शियाओं की तफसीर पढ़िए मशायखीन होते हैं उनकी उनके तफसीर पढ़िए उनके बारे में उनको देखिए गौर से उनके अकायद झलक के आते हैं ओके चलिए ना इंशाल्लाह लेट्स मूव टू द नेक्स्ट एक आयत और हम कर सकते हैं इंशाल्लाह
یہ بھی تھوڑی سی کنفیوزنگ ہے, تھوڑی سی کیا اچھی خاصی کنفیوزنگ, یہ کیا ہو جا رہا ہے اس میں نہیں ابھی بھی پوری ہے, یہ تھوڑا سا اس میں سم تھنگ ہیز ہیپنڈ ہیئر. وہاں پہ کلک کریں, ایک ڈاٹڈ لائن آئے گی, آپ اس سے اس کا سائز تھوڑا کم چھوٹا کر سکتے ہیں. یہ جو باکس ہے نا ہماری آیت والا سر, اس کی سائڈ پہ آؤٹ لائن کے باہر کلک کریں. وہ سب مجھے بھی معلوم ہے, میں روز کر رہا ہوں, لیکن اسکرین ٹچ اسکرین ہی کام نہیں کر رہا. اس کو میں ٹچ کروں لٹک جاؤں, اس پہ لوٹ ہوں, کچھ کروں, اس کا پین بھی کام نہیں کر رہا, اسکرین جام ہے اس وقت, اس کو آگے پیچھے کچھ نہیں کر سکتا. ایسا ٹچ اسکرین جو ہے اس وقت کچھ کام نہیں کر رہا, حالانکہ میں کلاس سے پہلے پورا اپنا لیپ ٹاپ جو ہے شٹ ڈاؤن کر کے کھولا تھا. یہ کبھی کبھی ہو جاتا ہے ایسا. اللہ چلیے, اس کا ایک پہلا حرف یہاں پر نہیں آ رہا ہے, وہ صرف لقد ہے, وہ لقد اس کے بعد کی پوری آیت آ رہی ہے. کسی کے پاس لقد بھی آ رہا ہے اسکرین پہ؟ نہیں آ رہا ہوگا, میرے پاس ہی نہیں آ رہا تھا. آپ کے پاس نہیں سر, نہیں آ رہا ہمارے پاس بھی. چلیے, مگر لقد ہے, لیکن نیچے وہ لکھا ہوا ہے ایک جو وہ ایکسپلین نیچے ایکسپلین کیا ہوا ورڈز میننگ کر کے لکھا ہوا ہے نیچے, نظر آ رہا ہے وہ نیچے لکھا ہے اس میں, وہ پورا. ہاں جی, اس میں پورا ہو رہا ہے. آیت کا جو پہلا لقد ہے, یہ ٹچ اسکرین جو ہے اس وقت آرام لینے کے موڈ میں ہے, بالکل انہیں کسی ٹچ کرنے سے اس کو کوئی بھول کے ساتھ مرہوم ہے انہیں ٹچ اس کے لیے. میں یہ آیت کوشش کروں, کریے کریے کریے, شکریہ کر. یہ آگے آپ کچھ نہیں پڑھنا جا رہے ہیں, آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ پڑھنا چاہ رہی ہوں. اچھا اچھا, پڑھیے. میں سمجھا آپ اس کو پوری آیت کو لاؤں, کیا پوچھ رہے ہیں آپ؟ نہیں نہیں, میں کیسے لا سکتی. اچھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ, یہاں تک لیں گے. واو حرف ربط بھی ہو سکتا ہے, عطف بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ کنٹینیوشن ہی ہے دونوں پچھلی آیت سے آگے چل رہا ہے. لقد تحقیق کے لیے ہے کہ ایسا ہوا بھی ہے ابھی پاسٹ میں, نیئر پاسٹ میں. اخذ نہ ہوں, یہاں سے فیلیا جملہ ہے. اخذا اس کا روٹ ورڈ ہے, اس میں فیل فائل اور مفعول بھی ہی ہیں. اخذا روٹ ورڈ ہے, نہ جو ہے فائل ہے جو اللہ ریفر کر رہے ہیں اپنے آپ کو, اور ہم جو ہے وہی بات ہے, جنرلی بھی ہو سکتے ہیں اور یہ قریش بھی ہو سکتے ہیں. کہ بالعذابی جار مجرور متعلق اخذ نہ ہوں, تو پچھلی آیت میں اللہ فرما رہے تھے کہ اگر ہم ان کو عذاب میں مبتلا کر بھی دیں اور پھر اس میں سے نکال بھی لیں تو بھی وہ نہیں اپنی سرکشی سے باز آئیں گے. پھر اس آیت میں اللہ فرما رہے ہیں کہ اور پھر ہم نے ایسا کیا بھی کہ ہم نے ان کو عذاب میں پکڑا. فمستکانو لربہم, تو پھر بھی نہیں, استکانو وہ عاجزی کیے, لربہم ان کے رب. ایک سیکنڈ, یہاں تک بہت گڑبڑ گئے, گرامر بہت اچھی گئی, میننگ کے اندر مطلب سمجھنے میں گڑبڑ ہے. وہ پھر قریش بھی نہیں ہے بلکہ پاسٹ ہسٹری کا اشارہ ہے, عادت اللہ کی ہے, ایک چھوٹے عذابوں میں مبتلا کرنے کے بعد یہ العذاب, یہ بڑا عذاب ہے. اس کے بعد وہ قوم, اس کے بعد موت ہی ہے, اور اس کے بعد پھر آخرت میں بھی سزا ہے, اور یہ جو ہے اس کا فائنل اسٹیج ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا. جو پہلے جو بات ہوئی تھی, ان کو تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں, اس تکلیف سے نجات دیتے ہیں, ہے نا. اس کے بعد بھی جو ہے وہ کیا نہیں کرتے, فی طغیانہم یعمہون. لیکن اب اس کے بعد کا اسٹیج ہے, اب جب وہ اللہ کے
مبتلا کرنے پہ اگر دین کی طرف یا اللہ کی بات کی طرف رجوع نہیں ہوتے تو پھر یہ ماضی میں ہو چکا ہے. وَقَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ, ایسے تمام لوگوں کو جو آج بھی ایمان نہیں لا رہے ہیں, قریش بھی نہیں لا رہے تھے, ان کے لیے وارننگ ہے, وارننگ ہے کہ ہم ایسا کر چکے ہیں, عذاب میں مبتلا کرتے ہیں, عذاب سے نجات بھی دیتے ہیں. اس کا مقصد ہوتا ہے کہ وہ اس کے اوپر ایمان لائیں, اللہ پہ ایمان لائیں, اللہ کے رسول کو مانیں, اللہ کی باتوں کو مانیں. وہ اس کا مقصد ہوتا ہے دنیاوی عذاب جو ان کی بھلائی کے لیے اللہ کی طرف سے نازل ہوتے ہیں. اب اس کے بعد بھی اپنی عادتوں سے, اپنی نافرمانی سے وہ نہیں بچتے ہیں اور آگے ہی بڑھتے جاتے ہیں. تو دس از دا فائنل اسٹیج. اس کے بعد وہ لقد اخذناهم بالعذاب, دس از ماضی کا جملہ ہے. اب یہ آپ نے بالکل صحیح کیا, اخذناهم فعل فاعل مفعول بالعذاب, یہ اس کا مفعول ہے. خالی اتنا کرنے سے نہیں, اس کو بھی ہم کو سمجھنا پڑتا ہے کہ اشارہ کس طرف ہے. دس از دا فائنل اسٹیج. اب یہ جو عذاب ہے یہ فائنل عذاب ہے, اس کے بعد وہ راحت کی موت نصیب نہیں ہوتی, عذاب میں مبتلا ہو کے ہی مر جاتے ہیں. اور پھر آخری اسٹیج یہ ہے, پہلے آزمائشیں آتی ہیں, وہ بھی ایک قسم کا عذاب ہے, یا پھر جو ہے سزا کے طور پہ راہ راست پہ لانے کے لیے ہے. اور دوسرا جو ہے جب بالکل سرکش ہو جاتے ہیں, اب ان کے واپس آنے کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی, تو اسی میں جیسے وہ سورہ بقرہ کی ابتدائی آیتوں میں کیا ہے, ام لم تنذرہم, کیا پڑھو, سوان کل بھی کہیں آیا تھا ویسے جو ہے, یہ دونوں اقساں ہیں. اب ان کے لیے ڈرانا اور نہیں ڈرانا اقساں ہیں. اب وہ گمراہی میں اتنے بڑھ گئے ہیں کہ اب ان کا پیچھا چھوڑ دیجئے, وہ آگے کی اس کی پیشن گوئی بھی آ رہی ہے کہ وہ غزوہ بدر میں مرنے والے ہیں, یہ فائنل عذاب ہے. تو یہ اس کا فائنل اسٹیج ہے. پہلے تو ایک عذاب ان کو راہ راست پہ لانے کے لیے, چھوٹے بڑے عذاب تکالیف میں مبتلا کرتے ہیں, کشفنا ان سے ان کو راحت دیتے ہیں. اب اس کے باوجود بھی فی طغیانہم یعمہون, وہ اپنی سرکشی میں آگے ہی بڑھ جاتے ہیں. تو دس از دی فائنل العذاب بالعذابی, ہے نا, ولقد اخذناهم, یہ ہسٹری بتاتی ہے کہ پھر ایسے تمام قوموں کو, ایسے تمام لوگوں کو جو اپنی بدکرداریوں میں پہ قائم رہے, نبی کی بات نہیں سنی, تو ان کو اللہ نے پکڑا ان کو. پھر یہ ہم جو ہے, یہ پھر وہ تمام نافرمان گزرے ہوئے لوگ یا پھر جو بھی ایسا کریں گے, لیکن ماضی ہے. اور پھر ان ساری ہدایتوں کے بعد اگر وہ اپنی سرکشی میں آگے ہی بڑھتے گئے, تو فائنل اسٹیج ہم نے ان کو عذاب میں پکڑا. ٹھیک ہے, تمہارا جو انٹرپریٹیشن تھا اس میں اور اس میں تھوڑا سا فرق ہے. جو میں نے جو ریفر کیا اس میں یہ تھا کہ اس میں جو ریفرنس ہے وہ اسی قحط کا ہے کہ ہم نے ان کو پھر اس عذاب میں پکڑا بھی, تب بھی وہ تو عاجز نہیں ہوئے اور وہ ہی اپنی اس میں سرکشی. وہ قحط کا ذکر بہت پہلے آیا تھا, ختم ہو گیا بابا, وہ قحط کو لے کے کیوں چل رہا ہے, وہ ایک جنرل بات ہے. صفات اللہ عادت اللہ سے ان کو ڈرایا جا رہا ہے. پہلے چھوٹے بڑے چھوٹے چھوٹے موٹے عذابوں سے اس کو راہ راست پہ لانے کی کوشش کرتے ہیں, اور جب بالکل معلوم ہو جاتا اللہ کے علم میں ہے اب یہ سیدھے ہونے والے نہیں ہیں, تو وہاں پر فیصلہ ہو جاتا ہے, اب وہ ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد اس کا پتہ کاٹ دیتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی. وہ قحط کو ہر جگہ کھینچ کے مت لو, بلکہ وہ عذاب, یہ جو عذاب ہے یہ ختم ہونے والا عذاب نہیں ہے, یہ آخری عذاب ہے, اس کے بعد پھر موت ہی ہے, وہ ختم ہونے والا عذاب. وہ قحط کا جو ذکر آیا تھا وہ پچھلی ایک آیت میں, جہاں پر ان
को आजमाने के लिए, वो कैद को कंटिन्यू करना नहीं है कहीं भी, बल्कि ये आदतुल्लाह के बारे में है, से वार्न कर रहे हैं अल्लाह का तरीका क्या है, पहले कुछ छोटे बड़े अजाब सैलाब जलजले बीमारियां माशी तंगियां ये सब लाते हैं, उससे उम्मीद है कि अगर वो ठीक हो जाते हैं तो ठीक है, वरना फिर उनको अजाब में पकड़ते हैं, जैसे वही अजाब पत्थरों की बारिश हुई डूब के मरे, या फिर जो है आग की बारिश हुई चिंगार से मरे आंधी से मरे, अब ये जो है फाइनल अजाब है। तो सर बाकी का जो हिस्सा है फमस्त कानू तो फिर भी नहीं वो आजिजी करे, तो दैट इज द रीजन, दैट इज द रीजन फॉर बिल अजाब, जो अखजनाहुम बिल अजाब है वो है उसका रीजन, सर इसका भी मतलब वही है कि अपने आप को नहीं, उन्होंने जर्रा से है तो जरा जरात से, ये तो जरात होती है वो तो हम पाकिस्तान में कहते हैं वो जो खेती बाड़ी को वो जर से होती है। अभी जो आप जर्रन जो पिछली आयत में पढ़े थे मैं माँ में दुर्री वही जर्रा, इसमें तो एन भी है ना जरा आ है वो तो जर्रा होता है वो तो जररा जरर पहुंचना, ये जरा आ है आइन है इसमें। सही बोल रहे तुम, ये तो जर्रा हूँ ये फिर ये आजिजी करना या फिर अल्लाह सुबहानहु तआला से सबमिट करना अपने आप को फिर भी नहीं सबमिट करना सबमिट करना, ये मानो में भी शायद वो लिखा हुआ है मगर आगे पीछे मेरे मुंह में से भी निकलने वाला था सबमिशन लेकिन फिर पढ़ भी लिया मैंने। स्तकानु क्या है? स्तकानु सर ये हम लोग वैसे पहले भी पढ़ चुके हैं फमस्तकानु, लेकिन मुझे वो याद है हमने पढ़ा था और तुम नहीं थको, लेकिन यहाँ पर है कि और नहीं आजिजी की उन्होंने, अलिफ सीन ता की इसमें इजाफत है और रूट वर्ड क्या है? एक ही हालत में रहना फस्तकानु लिरब्बिहिम, जिस हालत में थे उसी हालत में रहे, उनमें कोई तब्दीली नहीं आई, इसीलिए खजनाहुम बिलअज़ाबी, और वो फमस्तकानु लिरब्बिहिम अपने रब के लिए, अपने रब के बारे में वो उसी हालत में रहे जिस हालत में वो पहले थे, वो मैं यतज़र्रहून और उन्होंने उस वक्त भी कोई अजीजी नहीं की, है ना, वो यूनुस बिल्कुल माँ यदर्राउन जो है फिर से माँ निगेशन के लिए है, यदर्राउन में फेल और फाइल है, जरा आ इसका रूट वर्ड है और या और वाओ एंड वाओ नून जो है ये थर्ड पर्सन, वही जो पिछली कौमें भी और जो अगर इसकी भी बात करें कुरैश की या जिसकी भी बात करें सबके बारे में, कि जो लोग अपनी जिद पे अड़े रहे चाहे उन पे अजाब भी आ गया, छोटे भी अजाब आए और फिर बड़ा भी आया, लेकिन वो जिद पे अड़े रहे तो फिर अल्लाह ने उनको पकड़ लिया बड़े अजाब में, उसकी वजह ये। एक मुझे बताइए कुरान से कोई ऐसी मिसाल बताइए कि जो अजाब तैयार था लेकिन यतज़र्रहून उनके रुजू हो जाने से अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाने से अजाब उनके ऊपर नहीं आया। यूनुस अलैहिस्सलाम की धैर्य यही उसमें ऐसे उस हवालों से भी हम कुरान को समझ सकते हैं, अगर अजाब नमूदार होने के बाद वो यतज़र्रहून अल्लाह की तरफ रुजू हो जाते, आजिजी करते, गिड़गिड़ाते, अल्लाह पे ईमान लाते, तो ऐसी सूरत में अजाब मुलतवी भी हुए हैं। बिल्कुल मिसाल यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की है कि जब अजाब के आसार नमूदार हुए तो यूनुस अलैहिस्सलाम तो चले गए लेकिन उनकी कौम अपने पूरे जानवरों के साथ अपनी बीवी बच्चों के साथ मैदान में निकल आई और अल्लाह के सामने
عاجزی کی، گر گڑایا، دعائیں کی، اور پھر اللہ کو مانا تو اس عذاب کو ان پر سے ٹال دیا گیا. تو یہ بھی ہے، لیکن اگر وہ بھی ایسا کریں کوئی تو ان کے عذاب ٹل سکتے ہیں، لیکن وہ ایسا نہیں کہہ رہے. اسی لیے فزناہم بالعذاب فاستکانوا لربہم ما یتذرون، وہ اسی حالت میں رہے اپنے رب کے ساتھ اور انہوں نے کوئی آہوزاری نہیں کی اور کوئی نرم دلی کا ثبوت نہیں دیا، رجوع نہیں. اوکے، رجوع الی اللہ نہیں ہوا. ایک بار اس کو پھر غور سے دیکھ لیجئے، اور انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں اس کو پھر ایک بار تھوڑا سا ریپیٹ کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں گے. سجدہ دانش کا کوئی اگر سوال ہے، ہاتھ اٹھا ہوا ہے. سر اس پہ کہاں تھا، اس کا روٹ ورڈ بتا دیں پلیز. سکانا تکان ہم اردو میں بھی کہتے ہیں نا سر، تھکن کو تکان کہتے ہیں اردو میں بھی ہم. سکون بھی کہتے ہیں اسی حالت میں، سکون سکنا. تو سر یہ پہلے ہمیرا نے بولا تھا الف سین اور تے کی ضیافت ہے، اضافت سے معنی بدلتے ہیں، مزید فی ہی کہتے ہیں. وہ شازیہ سے پوچھ لو مزید فی کیا ہے، وہ سمجھائے گی اچھی طرح سے. اوکے، جب پھر سکنا ہے تو اضافت تو نہ ہوئی پھر اس میں، سین لف تو پھر روٹ ورڈ میں آ گیا سکنا، الف آ گیا. جی سر ٹھیک ہے. کانا ہے الف سین کی اضافت ہے، تے کاف نون اس کا روٹ ورڈ ہے، تکانا الف سین کی اضافت. نہیں تکانا نہیں ہے، سکانا اس کا روٹ ورڈ ہے، یا کے پیچھے سین پہلے آ گیا، الف تے کی اضافت ہے، الف تے کی اضافت ہے، تے بعد میں بھی آتا ہے اور عین کلمے سے پہلے آتا ہے سکانا سے. چلیے اوکے، الف پھر الف اس کو دیکھ لیں انشاءاللہ. دعا کریں، کافی ٹائم ہو گیا انشاءاللہ، لیکن اس کو ہم ریپیٹ کریں گے اس آیت کو انشاءاللہ. شام کے کلاس میں کچھ سوالات تھے کل کریں گے، وہ نجیبہ بھی کا سوال تھا کل، میں اس کو غائب تھی تو وہ اٹھایا نہیں. کل ہم وہ کلاس میں دو تین چار سوال ہیں اس کو ڈسکس کر لیں گے انشاءاللہ. بالکل کل انشاءاللہ کافی سوالوں کے جواب ہوں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. یا اللہ تیرا آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، آپ نے ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم آپ کے کلام کو سمجھنے کی سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ ہمیں اس کے اوپر جتنی ہو سکے حد تک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جہاں تک ہو سکے جس تک ہو سکے پہنچا سکیں، صحیح طریقے سے پہنچا سکیں، ہمیں وہ فہم وہ حکمت عطا فرمائے کہ ہم اس کو خود بھی صحیح سمجھیں اور اس کو دوسروں کو بھی صحیح سمجھائیں. اللہ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیے، ہماری ثابت قدمی عطا فرمائیے، آخرت میں ہم سب کو اس کا اجر عطا فرمائیے. سر کو اور تمام شرکا کو لمبی اچھی صحت والی زندگی اپنے فیملی والوں کے ساتھ نصیب ہو. واخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. جزاک اللہ سر، آج بہت اچھا، آج بھی بہت اچھا سمجھا ہم جو سمجھ رہے تھے اس کا ٹوسٹ ہو کے، مطلب ہی بہت اچھا سر. ایسے لگتا ہے وہ ہو گیا سر، وہ کیا ہے، ایمان تازہ سا ہو جاتا ہے، کچھ عجیب ہی ہو جاتا ہے جب آپ سمجھاتے ہیں کچھ الگ طریقے سے. تو الحمدللہ اصل مقصد وہ یہ ہے کہ ہمارے کو گرامر بھی سیکھ لیے، لیکن تھوڑا سا تدبر کا، اور اب وہ سیکھتے سیکھتے آ جائے گا، ایسے نہیں آتا. پہلے ہم بھی ایسے ہی پڑھ لیتے تھے قرآن کہ وہ بس پڑھ لیتے تھے اور کیا تھا، لیکن جب اللہ توفیق دیا تو تھوڑا اس پہ تدبر کرنا. ایک کسی مفسر کے اوپر ڈپینڈ نہیں ہوتے، کہیں بات دل کو نہیں لگتی، دوسرے کو تیسرے کو اور کسی کو پڑھتے رہتے ہیں، تو اس سے سوچ کی وسعت میں بہت اضافہ ہو جاتا. تو وہی کام
میں بھی آپ کے ساتھ کر رہا ہوں کہ جتنی ناچیز معلومات ہیں صحیح سمجھنے میں آپ کی جتنی ہو سکے اللہ جتنی توفیق دیا وہ میں کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ کو سر ہمت اور صحت اور طاقت عطا فرمائے, آپ سے آپ کے اس کام کو قبول فرمائے. آمین. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.